अस्सलाम वालेकुम जी व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। इस वीडियो में आप ये गोट किड्स देख रहे हैं, ये एक हमारी बकरी ने डिलीवर किए हैं। ये जस्ट 1 डे के गोट किड्स हैं, एक मेल है और एक फीमेल। इस नागरा बकरी ने ये गोट किड्स डिलीवर किए हैं। ये जो अलग कलर के गोट किड्स आप देख रहे हैं, ये एक और हमारी राजनपुरी बकरी और कोतल बीतल रहीम या सादकाबाद की ब्रीड है, जिसका हमने क्रॉस करवाया है। और ये अबलग गोट किड्स जो कि काफ़ी खूबसूरत और हेल्दी हैं। ये आप देख सकते हैं, ये तकरीबन 1 वीक के हैं और ये बहुत ही प्यारे और हेल्दी गोट किड्स हैं। ये कंपेयर टू आवर सियालकोट, फैसलाबाद और साहिवाल बीतल के थोड़े स्लिम होते हैं, लेकिन ये खूबसूरती में बहुत ज़्यादा होते हैं। अभी आगे देखें ये गोट किड्स, ये देखें ये कितने खूबसूरत हैं। और ये लुक लाइक डियर, जिसे हिरन कहा जाता है उर्दू में, इनकी तरह देखने को। और आप देखें कि ये हमने साहिवाल की जो नागरा ब्रीड है उसका क्रॉस करवाया है सियालकोट के बकरे की नस्ल, जिसे हम सियालकोटी ब्रीड कहते हैं, के साथ। और उसका रिज़ल्ट ये कितना अच्छा रिज़ल्ट आया है, बच्चे हिरन की तरह लग रहे हैं। दोनों बच्चे काफ़ी एक्टिव और हेल्दी हैं और बकरी भी माशाल्लाह हेल्दी है, कमज़ोर नहीं हुई। और ये देखें आप कितने प्यारे बच्चे आए हैं। और इनकी टेक केयर की जाएगी, 3 to 4 डेज एक्स्ट्रा केयर होगी इनकी। उसके बाद ये एक प्रॉपर टाइम के बाद 8 to 12 आवर्स के बाद दूध पिएंगे और ये फिर इनकी डेली की रूटीन होगी। इनके सामने हम चोकर रखेंगे तकरीबन 10 से 12 दिन के बाद, फिर ये आहिस्ता आहिस्ता चोकर दिखाना शुरू कर देंगे। ठीक है, इस इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़, फिर मुलाकात।